आता पाहूया बातम्या विस्ताराने पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आणि रशियाचे अध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन यांच्यात आज नवी दिल्लीतल्या हैदराबाद हाऊस इथे चर्चा झाली युक्रेन संघर्ष सुरू झाल्यापासून भारत आणि रशिया सातत्यानं परस्परांच्या संपर्कात राहिले त्याचबरोबर खरा मित्र या नात्यानं रशियानं वेळोवेळी प्रत्येक घडामोडीची भारताला माहिती दिल्याचं पंतप्रधानांनी हैदराबाद हाऊस इथे बोलताना सांगितलं राष्ट्रांच्या कल्याणाचा मार्ग शांततेत असतो असं सांगत आपण या मार्गावर एकत्रितपणे जगाला पुढे घेऊन जाऊ सध्या असलेले प्रयत्न लक्षात घेऊन जग पुन्हा एकदा शांततेच्या दिशेनं परत येईल असा विश्वास पंतप्रधानांनी व्यक्त केला कैसे सोचता है कहाँ से शुरू करता है और संबंधों को कहाँ तक पहुंचा सकता है इसका उत्तम है। एक उत्तम उदाहरण भारत रशिया के संबंध है एसन से यूक्रेन के संकट के बाद हमारी लगातार चर्चा होती रही है आपने भी समय समय पर एक सच्चे मित्र के रूप में हमें सभी चीजों से अवगत कराया है मैं समझता हूं कि विश्वास बहुत बड़ी ताकत है और आपको मैंने अनेक बार इस विषय की चर्चा भी की है और विश्व समक्ष भी मैंने रखा है विश्व का कल्याण शांति के मार्ग पर ही है हम सबको मिलकर के शांति के रास्ते तलाशने चाहिए और पिछले दिनों जो प्रयास चल रहे हैं मुझे पूरा विश्वास है कि विश्व फिर से एक बार शांति की दिशा में लौटेगा एक्सलेंसी पिछले दिनों विश्व समुदाय के सभी नेताओं से जब भी मेरी बात हुई और उन्होंने जो विस्तार से मेरे चर्चा की मैंने हमेशा कहा है कि भारत न्यूट्रल नहीं भारत का पक्ष है और वो पक्ष शांति का है हम शांति के हर प्रयासों का समर्थन करते हैं और हम शांति के हर प्रयासों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर के खड़े हैं पूरे विश्व ने कोविड से लेकर के अब तक कई संकटों से गुजरा है हम आशा करते हैं कि बहुत ही जल्द विश्व को चिंताओं से मुक्ति मिलेगी और एक सही दिशा में प्रगति के राह पर विश्व समुदाय को एक नई आशा पैदा होगी भारत रशिया संबंध सतत मजबूत होता है काल संबंध नवीन उंची गाटी असा विश्वास मोदी व्यक्त किया रशिया युक्रेन संघर्षाबाबत भारत तटस्थ नाही भारत शांततेच्या बाजूने आहे असं मोदी यांनी सांगितलं या चर्चेनंतर व्यापार अर्थ आरोग्य शिक्षण संस्कृती यासह इतर क्षेत्रांमध्ये अनेक करार होण्याची अपेक्षा आहे